नमस्कार, वेलकम बैक दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे होगे, थंबनेल में देख ही लिया होगा और टाइटल में। तो हम आज बात करेंगे भाई अपनी ओला की जो है चैन को वॉशिंग कैसे करेंगे घर पर ही, और इसका सिंगल स्टैंड है। तो पूरी वीडियो में हम यही दिखाएंगे आप लोगों को कि कैसे घर पे बढ़िया से चैन को वॉशिंग करेंगे। और मैं दिखा देता हूँ इसकी जो है चैन कितनी ही गंदी हो रखी है। सबसे मैंने ली है, इसकी चैन वॉशिंग भी नहीं करी है। देखिए आप देख रहे होगे आप कितनी काली पीली हो रखी है ना। तो इसकी चैन वॉशिंग की वीडियो आपको देखने को मिलेगी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें। और मैंने धोया भी नहीं है इसको, लेकिन हम चैन को ज़रूर से अच्छे से साफ़ करेंगे। तो बने रहें वीडियो में और करते हैं अब चैन वॉशिंग की प्रक्रिया स्टार्ट। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सिंगल स्टैंड पे है और पहिया हमारा घूम नहीं पाएगा। तो हमें क्या करना होगा, हम क्या जुगाड़ लगाएंगे जिससे कि अकेला ही व्यक्ति जो है इसकी चैन को बढ़िया से साफ़ कर ले। तो मैं आपको बता दूं क्या करना पड़ेगा। इसके नीचे हमें कुछ लगा के गाड़ी को सेटलमेंट कुछ करना पड़ेगा। और ये क्या हुआ भाई, ये कैसे घिसने लगा, ये कैसे भाई, कंपनी ने गलत कर रखा है ये जुगाड़। ये देखिए ऊपर नीचे हो रहा है, अप डाउन। तो ये इधर स्क्रैचेज करने लगा। क्या हमारा परली तरफ भी कर रहा है ये? नहीं, इधर तो नहीं कर रहा है। ये कुछ कंपनियों की कमी है जो कि मैं ओला के सर्विस सेंटर जाऊंगा तो उन्हें बताऊंगा। देख रहे हो कि चैन कितनी गंदी हो रखी है। तो करते हैं वॉशिंग स्टार्ट चैन की। तो भाई मुझे ऐसे ही इसको क्लीन करना पड़ेगा। बीच में मैंने लगाया था जुगाड़, लेकिन हो नहीं पा रहा। बाई चांस अगर स्कूटी गिर गई तो मेरा हो जाएगा नुकसान। तो मैं करता हूँ इसको ऐसे ही क्लीन, और आप देखना कैसे क्या क्लीन होगी, कितना क्या निकलेगा इसमें से, डस्ट वगैरह रस्ट वगैरह जो भी है देखना आप, ठीक है। सबसे पहले हम इसकी डिग्गी को कर लेते हैं ओपन। इसमें से जो है हम निकाल लेते हैं जो इसका टूल था वो एलन की वगैरह ये है, ये निकाल लेते हैं। ये जो है एलंकी वगैरह है, ये निकाल के देखते हैं। मैंने अभी खोला भी नहीं है, पहली बार इसको खोल रहा हूँ। एक चाबी और इसमें एक एलंकी हमें देखने को मिल रही है, तो ठीक है। एलंकी से हम फटाफट से खोल लेते हैं। आप देखिए टाइम लैब में। जैसा कि भाई आप देख रहे होगे, मैं इसको फटाफट से खोल लेता हूँ। और मैंने टाइम लैप इसलिए लगा दिया ताकि आप जो भी इसको फटाफट से देख ले, क्योंकि इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। तो टाइम लैप में मैं दिखा रहा हूँ, वीडियो जाओगी लंबी ना हो जाए आप लोगों के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। दिक्कत और हो गई, एक नुकसान हमारा जो ये चेन कवर का ये टूट गया, एक पिन जो यहाँ लगने वाली थी। और अब फटाफट से वॉशिंग कर लेते हैं हम अपनी चैन की। शुरू कर लेता हूँ अपनी चैन को वॉशिंग करते समय। क्या क्या ध्यान रखना आप देख लें, टाइम लैप में देखें। तो हमने क्लीन कर लिया है और अपना लगा भी दिया मोबिल। अब इसको जोड़ लेते हैं। जोड़ने का जो प्रोसेस है भाई, मेरा तो एक हो गया नुकसान उसमें वो लग के। तो जोड़ लेते हैं इसको। जोड़ने के लिए हमें सबसे पहले ऊपर वाले को लगाना है अच्छे से। ऐसे लगा लिया। उसके बाद हमें नीचे वाला लगाना है।
गया है। तो भाई जो है हमारी ओला की मैंने कर दी है चैन वॉशिंग वीडियो, लेकिन एक प्रॉब्लम जो है इसकी मैं बता रहा हूँ, टाइट बड़ा चल रहा है इसका। चैन जो पिछले वाला पहिया है वो काफ़ी ही टाइट हमें दिख रहा है। जैसे कि मैं दिखा दूँ हाथ से घुमा के एक बार, इतना नरम नहीं जितना होना चाहिए जैसे, तो टाइट है काफ़ी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड शेयर करें। मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।